हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। आज का हमारा चैलेंज है स्पाइसी चिकन और राइस। और भाई जैसे इसके पहले आपने देखा एक चैलेंज था, उसमें मैं हार चुका था, मुझे मिर्ची खानी पड़ी थी भाई। और आज भाई आज भी वही चैलेंज रहेगा। आज 2 हरी मिर्च खानी पड़ेगी हारने के बाद। और आज भाई मैं नहीं खाऊंगा भाई आज।